अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको टॉप 10 गेमिंग कीबोर्ड के बारे में बताऊंगा। तो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हमारे पास आ जाता है कोर्सर का K950 RGB गेमिंग कीबोर्ड। इसकी डिस्क्रिप्शन अवेलेबल है और इसकी प्राइस है $150। सेकंड नंबर पे हमारे पास आ जाता है माउंट एवरेस्ट का मैक्स कीबोर्ड। इसकी डिस्क्रिप्शन अवेलेबल है और इसकी प्राइस है $441.99। थर्ड नंबर पे हमारे पास आ जाता है रेजर का क्रोमो गेमिंग कीबोर्ड। डिस्क्रिप्शन अवेलेबल है और इसकी प्राइस है $60 ओनली। फोर्थ नंबर पे हमारे पास आ जाता है जी स्किल का KM360 कीबोर्ड। इस डिस्क्रिप्शन अवेलेबल है, इसकी प्राइस $40 ओनली। नंबर 5 पे हमारे पास आता है लॉजिटेक का लाइटनिंग गेमिंग कीबोर्ड। इस डिस्क्रिप्शन इसकी भी अवेलेबल है और इसकी प्राइस है $200। नंबर 6 पे हमारे पास आता है अलोय FPS RGB गेमिंग कीबोर्ड। डिस्क्रिप्शन अवेलेबल है और इसकी प्राइस $132.12। नंबर 7 पे हमारे पास आता है काइनेसिस का फ्री स्टाइल एजिस गेमिंग कीबोर्ड। डिस्क्रिप्शन अवेलेबल है और इसकी प्राइस $500। नंबर 8 पे हमारे पास आता है रेजर का हंट्समैन इलाइट कीबोर्ड। डिस्क्रिप्शन अवेलेबल है, इसकी प्राइस है $130। नंबर 9 पे हमारे पास स्टील सीरीज़ का प्रो गेमिंग कीबोर्ड आ जाता है, इसकी प्राइस है $200। नंबर 10 पे हमारे पास आता है रॉकेट का प्रो गेमिंग कीबोर्ड। डिस्क्रिप्शन अवेलेबल है, इसकी प्राइस ओनली $100 है। अगर आप किसी भी कीबोर्ड की डिस्क्रिप्शन को पढ़ना चाहते हैं या फिर कीबोर्ड बाय करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है आर्टिकल का, आप जाके ज़रूर पढ़िए। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।